तो ये है मेरा जोजो। इसको मैं इतना लेके आया था और आज माशाल्लाह देखें कितना हो गया है। ये रहा इसका पिंजरा और साथ में इस पिंजरे के अंदर डलने वाला बूरा। इसका मैंने नाम रखा है जोजो, जो कि आप सबके कहने पे रखा है। दुआ करें ये फुल बड़ा हो जाए। और माशाल्लाह माशाल्लाह आज की ग्रोथ चेक करें। इस हेड भी ऐसा इसका ग्रीन हो रहा है। मज़े से बैठा हुआ छत पे धूप सेक रहा है और खाना खिलाते वक्त मुझे इतना तंग करता है। आज की मस्ती वाला पार्ट 2 देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें।